घने जंगल में एक चतुर बंदर मिंटू रहता था। वह हर दिन नई चीजें खोजने में मजा लेता। एक दिन खेलते खेलते उसे झरने के पास एक चमचमाता मोती मिला। मोती इतना सुंदर था कि मिंटू की आंखें चमक उठीं। वाह, कितना सुंदर मोती है, मिंटू ने खुश होकर कहा। तभी उसका दोस्त टप्पू तोता उड़ता हुआ आया। उसने मोती को देखा और हंसते हुए बोला, अरे मिंटू, ये तो बस एक आम पत्थर है। इसे चमकता हुआ सिर्फ तुम्हारी आंखें देख रही हैं। मिंटू को यकीन नहीं हुआ। वह सोचने लगा, क्या सच में यह सिर्फ एक पत्थर है? रात हुई। मिंटू ने मोती को चांद की रोशनी में रखा। अचानक मोती और भी तेज चमकने लगा। मिंटू की आंखें आश्चर्य से फैल गईं। अरे, ये सच में कोई जादुई चीज है। अगले दिन मिंटू ने टप्पू को बुलाया और मोती को फिर से दिखाया। देखो टप्पू, ये कोई साधारण पत्थर नहीं, ये तो चांद की रोशनी में चमकता है। टप्पू भी दंग रह गया। अरे वाह मिंटू, ये तो सच में कमाल की चीज है। हम इसे और भी जंगल के दोस्तों को दिखाएंगे। धीरे धीरे जंगल में सब जानवर इकट्ठा हो गए। हाथी, खरगोश, हिरण, सबने चमकते मोती को देखा और अचरज में पड़ गए। मिंटू खुश था कि उसने अपनी खोज से जंगल के सब दोस्तों को चकित कर दिया। अब वह हर दिन नई चीजें खोजने के लिए और भी उत्सुक रहने लगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।